अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? खैरियत से हैं सब। ये आज हम गांव में आए हुए हैं यहाँ से आम लेने के लिए। तो अभी वो पीछे बाग में भी खड़े हैं, तो ये पौधे लगे हुए हैं। काफ़ी दिनों से कॉल आ रही थी कि चक्कर लगाओ और आओ, आम पक रहे हैं, ले भी जाओ, खाओ भी सही। तो पहले तो ये बताएं किस किस को आम पसंद है। ये फलों का बादशाह, मेरे ख्याल में कोई बंदा ऐसा नहीं जिसे आम पसंद ना हो। अभी वहाँ पे वो पौधा है, उसके ऊपर से हम आम उतारने लगे हैं। अभी उसके ऊपर से पके हुए आम भी निकलेंगे और बाकी दूसरे भी। ये देखें गाइस, ये कौन सी वैरायटी है? काफ़ी सारे लोग होंगे ना जो जानते होंगे ये कौन सी वैरायटी है आम की। गांव का मज़ा ही अपना है। बंदा जितना मर्जी शहर में रह ले, जब गांव में आते हैं तो एक अजीब सा सुकून मिलता है, हमें बड़ा मज़ा आता है यहाँ पे। ये मैंने छोटा बाग भी लगा रखा है, तो इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। ये देख रहे हैं सर, ये देखें वो इसके ऊपर पके हुए आम भी है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये पके हुए आम है, अभी उतारेंगे। यहाँ बैठ के आम खाने का मज़ा ही अपना है। अभी थोड़ी देर पहले मैं चक्कर लगा गया हूँ, इसके ऊपर से पके आम उतार के लेके गया हूँ। ये देखें, ज़बरदस्त। ये हमने मुल्तानी मज़दूर लगा रखे हैं, ये मुल्तान से आए हुए हैं और ये आम की तुड़ाई शुरू है। जल्दी करो यार। ये देखें, इस साइड में पके हुए आम खड़े हैं, ऊपर वो ऊपर खड़े हैं बहुत ज़्यादा। यहाँ पे देखें, वो आगे सामने आपको नज़र आ रहे होंगे। ये बड़ा पौधा है और काफ़ी सारे आम उतरेंगे। यार ये पक्का उतारो, ये वाला, ये पक्का खड़ा है आगे। इधर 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 इधर, ये देखो, ये वाला, हाँ ये वाला। ये देखें गाइस, क्या बात है जी, ज़बरदस्त। आज बड़ा मज़ा आने वाला है। अभी ढेर सारे आम उतरेंगे ऊपर से, फिर पार्टी होगी, मैंगो पार्टी होगी यहाँ पे। अच्छा गाइस, ये बताएं ये कौन सी वैरायटी है? पहले जो आपने देखी है वो बताएं, और ये वाली बताएं ये कौन सी वैरायटी है। काफ़ी सारे लोग होंगे ना जिनके अपने बागात हैं, जानते होंगे। ये देखें, ये पक्का आम खड़ा है, ज़बरदस्त। ये देखें, ये देखें, ये सारा बाग लगा हुआ है। इस साइड में वो आगे तक है, तो इंशाल्लाह एक दिन ये भी तैयार होगा, इसका अपना मज़ा होगा। वहाँ पे काला चौंसा खड़ा है, ये सारा। अभी हमारा नौकर लेके आ रहा था खाद, वहाँ पे उसे एक स्नेक नज़र आ गया और वहाँ पे आवाज़ें देने लग गया, जल्दी लेके आओ डंडा, जल्दी लेके आओ, जल्दी लेके आओ। जब तक वहाँ पहुँचे सांप भाग चुका था। गाइस, किस किस को आम पसंद है और कौन शौक़ से आम खाता है, किस किस के अपने बाग हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और ये जो मैंने आपको आम दिखाए हैं, इनकी वैराइटीज़ बताएं। ओ भाई सुकून से यार। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।